दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में साउंड कम हो गया है, आपका फ़ोन पुराना हो गया है, तो अभी आप जितना भी हाई वॉल्यूम 100% पे भी दोस्तों आपके फ़ोन में उतना साउंड नहीं आता है। आप उतना साउंड से गाना नहीं सुन पाते हो। जब आपका फ़ोन आता है तब भी उतना अच्छा म्यूज़िक या रिंगटोन सुनाई नहीं देता है। तो दोस्तों, ऐसा प्रॉब्लम अगर आपके साथ हो रहा है तो आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा। इस तरीके से दोस्तों आपका चाहे किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, चाहे रियलमी का हो, सैमसंग का हो, एमआई का हो, कुछ कोई भी कंपनी का दोस्तों फ़ोन हो आपका, और आपका फ़ोन जितना भी पुराना हो, 100% आपका वॉल्यूम इंक्रीज़ होगा। मैं आपको गारंटी 101% दे रहा हूँ। आप ये वीडियो पूरा देख लो, 100% आपके फ़ोन का वॉल्यूम दोस्तों इंक्रीज़ होगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपका फ़ोन का वॉल्यूम कम हो गया है, मेरा इस वीडियो को देखने के बाद 100% आपका फ़ोन का दोस्तों वॉल्यूम इंक्रीज़ होगा। ठीक है, उसके लिए देखो आपको क्या करना है, तो वीडियो को अंत तक देखना और सपोर्ट लाइक करना बिल्कुल मत भूलना फ्रेंड्स। 100% गारंटी ये दोस्तों काम करता है। ठीक है, मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। मैं आपको लास्ट में ये भी दिखाऊंगा कि मेरे फ़ोन का साउंड बढ़ा है या नहीं। ठीक है, तो चलिए करते हैं वीडियो शुरू। तो दोस्तों, फ़ोन का वॉल्यूम बढ़ाने के लिए आपको क्या काम करना है, देखो आपको दोस्तों सिंपली अपने फ़ोन में आना है। फ़ोन में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे प्ले स्टोर पर क्लिक कर देना है। प्ले स्टोर पर दोस्तों जब आप क्लिक कर दोगे, प्ले स्टोर पर दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार मिलेगा। आपको सर्च बार में एक एप्लीकेशन सर्च करना पड़ेगा, एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना पड़ेगा फर्स्ट। ठीक है, तो दोस्तों सर्च पर आ जाइए। सर्च पर दोस्तों आने के बाद देखो उधर में आपको सर्च करने के लिए क्या बोलता है। आपको दोस्तों यहाँ पे सर्च बार में क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों सर्च करने के बाद इधर में देखो आपको सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर, ऐसे करके दोस्तों इस वाले एप्लीकेशन का आपको सर्च करना है। दोस्तों आपको ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, वॉल्यूम बूस्टर GWEDVA, ऐसे करके दोस्तों आपको सर्च कर लेना है, मतलब डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद अभी आपको सिंपली दोस्तों वॉल्यूम बूस्टर को आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। तो दोस्तों जब आप उसको ओपन करोगे, ओपन करने के बाद आपके सामने दोस्तों ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या आता है। देखो दोस्तों यहाँ पे ऐसे करके आपके सामने नो थैंक्स कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। ठीक है, अभी दोस्तों आपको देखो क्या करना है। यहाँ पे आपको देखो सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक कर देने के बाद अभी आपको यहाँ पे देखो सेटिंग का ऑप्शन आ गया है आपके सामने। आपको यहाँ पे सेटिंग पर क्लिक कर देना है 2 नंबर पर। तो दोस्तों सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अभी देखो उधर में मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, ऐसे करके दोस्तों ये वाला ऑप्शन मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों जब आप क्लिक कर दोगे, यहाँ पे दोस्तों क्लिक करने के बाद हो सकता है दोस्तों ये आपका 100% हो सकता है, ऐसा करके ऑटोमेटिक 100% दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ हो सकता है। ये आपका 90% भी हो सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा आप इतना ज़्यादा मत रखो। ठीक है, आपको दोस्तों इसको 70 या 80% दोस्तों सिलेक्ट कर देना है। देखो 70 या 80%। ठीक है, तो दोस्तों देखो इसका मतलब क्या है, अगर आप 100 रख दोगे ना, आपके फ़ोन का स्पीकर फट भी सकता है भाई। हाँ, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है, मैंने ट्राई किया है। ठीक है, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम हो जाता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे 60, 70 या 80 आपकी मर्जी, इन तीनों में से दोस्तों आपको कोई एक रखना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे 70 कर देता हूँ। तो दोस्तों 70 करने के बाद अभी आपको देखो क्या करना है, आपका वॉल्यूम बूस्ट हो गया। ठीक है, अभी आपको फिर से यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों देखो उधर में वॉल्यूम 100% शो हो रहा है। ऊपर में देखो उधर में दोस्तों वॉल्यूम आपका 100% शो हो रहा है। ठीक है ना, तो आपको दोस्तों इस वॉल्यूम को कम करके ऐसे ऐसे दोस्तों इसको आपको कम कर लेना है ऐसे। तो दोस्तों कम करके देखो आपने उधर में कितना रखा था, 60 या 70%, इसको भी दोस्तों ऐसे करके आपको 60 या 70% पर ले आना है। ऐसे करके दोस्तों आपको देखो ये मेरा 70% तक आ गया। अभी एक दोस्तों क्या करना है, इधर में देखो वॉल्यूम बूस्ट, यहाँ पे दोस्तों देखो नीचे वॉल्यूम बूस्ट का ऑप्शन है। वॉल्यूम बूस्ट दोस्तों आपको यहाँ पे 20% है ऑटोमेटिक, आपको यहाँ पे इसको 20% ही रख देना है। ऐसे करके दोस्तों इसको 20% रख दीजिए, और ऊपर वाला आपको 70% या 60% और हाईएस्ट दोस्तों 80% तक ही आपको देना है। उससे ज़्यादा अगर आप दोगे ना, आपके फ़ोन का स्पीकर दोस्तों फट भी सकता है। देखो उधर में आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, यहाँ पे इस एप्लीकेशन के बारे में लिखा हुआ है। ये देखो, वार्निंग प्लेइंग अबाउट एट हाई वॉल्यूम में डैमेज स्पीकर, मतलब दोस्तों ये एप्लीकेशन वालों ने बता दिया है कि वार्निंग दे दिया है आपको। अगर आप इसको 100% तक कर दोगे, अगर दोस्तों आप इसको 100% कर दोगे ना, बहुत ज़्यादा साउंड होगा आपके फ़ोन में। हो सकता है आपका जो फ़ोन था, जो पहले आपका जितना साउंड आता था ना दोस्तों, अगर आप गलती से इसको 100% कर दोगे, हो सकता है आपकी स्पीकर दोस्तों फट भी सकता है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे वार्निंग को आपको फॉलो करना है, और इसको 100 यहाँ पे दोस्तों 60, 70 या 80 ऐसे ही रखना है दोस्तों। 60 से ऊपर मैं तो कहूँगा यार 60 करके रखो, वो भी ठीक है। यहाँ पे बूस्ट आपको 20% रख देना है।
तो दोस्तों रखने के बाद आपको अभी यहाँ पे काम आपका हो गया है। अभी आप कोई भी एप्लीकेशन यहाँ से फेसबुक हो, कोई गाना सुनो, कुछ भी करो, आप यूट्यूब ओपन करो, कुछ भी करो दोस्तों, आप देखना 100% आपका वॉल्यूम बढ़ गया है। आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस एप्लीकेशन के माध्यम से सिर्फ एक सेटिंग करने से आपके जितना भी पुराना फ़ोन हो आपका उस फ़ोन का वॉल्यूम दोस्तों ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। आप जाओ, ट्राई करो, ट्राई करके मुझे कमेंट करना प्लीज़ कि आपका वॉल्यूम बढ़ा है या नहीं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करें अपने दोस्त के पास।